सकल धरा में शिरोमणि है अपनी भारत भूमि, जिसकी ललाट की सुग्राई करता है हिमगिरी, करता है हिमगिरी। साथियों नमस्कार, आदाब। कला साहित्य और संस्कृति के इस नए मंच पर आपका खूब खूब स्वागत है, अभिनंदन है। हुआ जाता है कैसे मुल्क पर कुर्बान लिख देना, हुआ जाता है कैसे मुल्क पर कुर्बान लिख देना, तुम अपने खून से घर घर में हिंदुस्तान लिख देना, तुम अपने खून से घर घर में हिंदुस्तान लिख देना। साथियों, आज हमारा पूरा का पूरा जो देश है, आज़ादी का 75वां वर्ष अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है। साथियों, हम सभी को पता है कि हम लोगों ने एक लंबी लड़ाई के बाद, अनेकानेक शहीदों के बलिदानों के बाद हम लोगों ने अपनी आज़ादी प्राप्त की है। आज़ादी के इस जश्न को जिस तरह से हमारा देश मना रहा है, उसी को ध्यान में रखते हुए आज इस मंच पर मैं अपनी एक कविता, जिसका शीर्षक भारत भूमि है, आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। कविता का शीर्षक है भारत भूमि। सकल धरा में शिरोमणि, सकल धरा में शिरोमणि है अपनी भारत भूमि, जिसकी ललाट की सुग्राई करता है हिमगिरी, करता है हिमगिरी। निकली श्वेत रजस्सी धारा, निकली श्वेत रजस्सी धारा, परम गंग वह मोक्षदायिनी, वेद पुराण उपनिषद स्मृति है सबकी उद्भव की भूमि। सकल धरा में शिरोमणि है अपनी भारत भूमि, करते ऋषिगण जाप यहीं, करते ऋषिगण जाप यहीं, और धरा पावन से पूत हुई, यहीं किया था शिव ने तांडव, यहीं किया था शिव ने तांडव, और मीरा ने विष्पान यहीं। सत्य अहिंसा सत्याग्रह से सदा गूंजती अपनी भूमि, सकल धरा में शिरोमणि है अपनी भारत भूमि। इसी भूमि के हम हैं वंशज, इसी भूमि के हम हैं वंशज, धरा धूल से निर्मित यह तन, मातृभूमि के हम हैं रक्षक, मातृभूमि के हम हैं रक्षक, सदा करेंगे तन को अर्पण, स्वर शंखनाद का करके, स्वर शंखनाद का करके, चकित विश्व को हम कर देंगे, स्वर शंखनाद का करके, चकित विश्व को हम कर देंगे। नील गगन में गूंजेगा एकल स्वर, नील गगन में गूंजेगा एकल स्वर, सकल धरा में शिरोमणि है भारत की भूमि, है भारत की भूमि। साथियों, अगर ये कविता आपको पसंद आए तो जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।